सिमेंट मिक्सर इमारतीत घुसून भीषण अपघात अनेक जण जखमी तर एका मुलाचा दुर्दैवी मृत्यू संतप्त लोकांचा रास्ता रोको लोकांच्या विरोधाला न जुमानता भरधाव वेगाने उतारावरून खाली येणाऱ्या अवजड सिमेंट मिक्सर वरचा ताबा सुटल्याने तो थेट एका इमारतीत घुसला व तिथे खेळत असलेल्या अनेकांना चिरडलं यात एका मुलाचा दुर्दैवी मृत्यू झाल्याने संतप्त नागरिकांनी रास्ता रोको करत आपला संताप व्यक्त केला या रस्त्यावर पालिका अधिकारी आणि खाजगी विकासकाने सुरू केलेल्या मनमानी कारभारामुळेच नाहक एक जीव गेल्याचा आरोप करत सक्त कारवाईची मागणी केली आहे पालिकेचे अधिकारी आणि अनधिकृत बांधकामे करणारे यांच्या भ्रष्ट युतीमुळे काय होतं याच ज्वलंत उदाहरण आज पुन्हा एकदा समोर आलंय मुंब्रातील सम्राट नगर येथील डोंगरावर मोठ्या प्रमाणात अनधिकृत बांधकाम सुरू असून त्यासाठी अवजड सिमेंट मिक्सर सतत ये जा करत असतात डोंगर लागणारी उपाययोजना केली नसल्याने हे अवजड मिक्सर भरधाव वेगाने खाली येतात असाच एक मिक्सर भरधाव वेगाने आला व चालकाचा ताबा सुटल्याने थेट एका इमारतीची संरक्षक भिंत तोडून आत घुसला यात नासिर शेख नामक चौदा वर्षीय मुलाचा नाहक बळी गेलाय ठाण्याचे आपत्ती व्यवस्थापन कक्ष अग्निशमन दलाचे जवान घटनास्थळी पोहोचले व त्यांनी जखमींना उपचारासाठी पाठवले सिमेंट मिक्सरचा चा चालक फरार झाला आहे याआधी देखील अशाच प्रकारचे अपघात झाले असून त्यावर कोणतीच उपाययोजना न केल्यानेच आजचा अनर्थ झाल्याचा आरोप स्थानिक आमदार डॉ जितेंद्र आव्हाड यांनी केलाय जिसमें कई लोगों के दबने की भी खबर काम आई आप यहाँ पहुंचे बातचीत के लोगों से क्या पूरा प्रेम ऐसा है कि बिना वजह ये बड़ी गाड़ियों का रास्ता ही नहीं हमने जब पहली बार ये रास्ता बनाया था तो रिक्शा साइकिल खास तो करके जो औरतें बर्तन धोने के लिए नीचे उतरती है घर घर में गाड़ियों उनको चलने में सुविधा हो क्योंकि पत्थर थे साथ तब तो हमने बहुत झगड़ा करके मेक कंपनी से यह जगह ये रास्ता बनाया था बाद तो में लोगों के दिमाग में आए रास्ता बड़ा बना देंगे तो रास्ता बड़ा बन गया है। लेकिन जो उसका अवतार है उसमें तो कोई कैलकुलेशन में नहीं उन्होंने तो बहुत बार कहा कि उधर स्पीड ब्रेकर लगाओ दीवार खड़ी करो म्यूनिसपाल्टी के इंजीनियर्स ने कोई ध्यान नहीं दिया ये जो इसका कैलकुलेशन रहता है कि उनको कितना स्लोप देना चाहिए अभी इधर अगर स्पीड ब्रेकर होता तो ये हादसा नहीं होता स्पीड ब्रेकर ही नहीं है कुछ नहीं है पार्टी ने अब इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए हादसा हुआ एक आदमी दो आदमी मर गए वो रशीद कंपन है उधर भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई ना किसी को पकड़ा ना कॉन्ट्रैक्टर को पकड़ा ना कुछ हुआ मरने वाला मर गया गरीब लोग ऐसे ही मर रहे हैं कोई पुलिस के पास कोई कंप्लेंट नहीं पुलिस ने कोई दखल नहीं ली कि इतनी बेजवाबदार भूमिका म्यूनसिपाली की क्यों है कॉन्ट्रैक्टर क्या जवाई है क्या किसी के दोनों दोनों जगह कॉन्ट्रैक्टर की गलती है म्युनिसिपैलिटी के अधिकारियों की गलती है एमएमआरडी के अधिकारियों की गलती है एक साल से वो ब्रिज वैसा ही पड़ा है कोई ध्यान देने वाला नहीं है चाहे आजकल इधर कितना भी चिल्लाओ कोई ध्यान नहीं देता है, ना पुलिस ध्यान देती है ना अधिकारी सुनते हैं अभी तक आपको सर बोला जाता है क्या करनेगा क्या नहीं करनेगा सर ये चौथा या पांचवा हादसा है इसके पहले भी गाड़ी रिक्शा ऐसे ही आया था हमारी जो तो नगर से भी है इन्होंने दस बार इंजीनियर को बोला था ये कर लो इससे बड़ा कोई हादसा होगा अरे कम से कम सेफ्टी वॉल एक तो बार डायरेक्ट टोक हमारे कार्यकर्ता के घर में रिक्शा घुस गई अब इतना खुला रखता है क्या कोई गाड़ी ऐसे उतर रही है उसका जरा पूछ जाएगी उसके लिए कम से कम तो प्रोटेक्शन वॉल तो चाहिए आज आज तो आज जो, जो, इनर, हुआ, आज जो सर बड़ा बड़े दावे किए गए थे बड़े दावे किए गए थे। यहाँ पर रोड का काम किया गया और रोड चौड़ा किया गया और दावों के साथ में यहाँ पर निधि आई थी और ये हाथ से कि मैं राजनीति नहीं करना चाहता हूँ हर चीज पे मेरे राजनीति नहीं होगी जो करना था वो नहीं किया इसके लिए हादसा हुआ है जिन्होंने नहीं किया है उनको तो जिम्मेदार पकड़ के म्यूनसिपाल्टी ने कार्रवाई करनी चाहिए। मैं किसी का नाम नहीं लेता हूँ क्या राजनीति है कौन सी राजनीति मैं नहीं जानता हूँ मुझे नहीं करना कि ऐसी गंदी राजनीति मैं करता नहीं पर अभी मैंने कॉन्ट्रैक्टर को बोल दिया है कि उधर बैरियर लगा दो ताकि आइंदा फिर से कभी बड़ी गाड़ियाँ नीचे नहीं उठे ऊपर तो बैरियर लगेगी में और एक बना ताकि कोई भी बड़ी गाड़ी अब इधर से जुमने की कभी नहीं आए सर बताया घायल लोगों, लोगों में एक घायल की मौत हुई है ऐसी बात, बात चल रही है मैं अभी आया था सब घूम फूल के मुझे नहीं मालूम किसी की मौत हुई जानवर को मौत घायल कितने बताए जा रहे हैं चल किसके ऊपर इस पे एफ आई आर किसके ऊपर दाखिल कराने के लिए आप प्रयास कुछ नहीं होता एफ आई आर करके मैंने देख लिया मैं चिल्ला चिल्ला के कह रहा था कि रशीद कंपाउंड के ब्रिज में अधिकारी और कॉन्ट्रैक्टर जिम्मेदार है एक साल हो गया उद्घाटन करके कुछ नहीं हुआ था आगे तरफ नीचे दो आदमी को लेके चल रही अब कॉन्ट्रैक्टर बहुत बड़ा आदमी है पूरा थाना वो चलाता है कुछ नहीं हुआ तीन बार मैं चिल्ला कुछ नहीं हुआ तो मेरे को चिल्लाना छोटा बना नहीं अभी सर ये साक्ष में यहाँ के लोग आपसे कुछ चाह रखते हैं इस अक्ष में जो भी इसमें है उन लोगों के ऊपर कार्रवाई होगी इसमें अधिकारी बच नहीं सकते क्योंकि इनके, इनके पास रिकॉर्डिंग है ये कितने बार मिले कितने बार वहां कहा यहाँ एक अधिकारी है शेनगे नाम का बरबर था नाम का अधिकारी है उसको बार बार ये कहा गया कि इधर सुरक्षा व्यवस्था करो नहीं की मैंने कहा था कि सुरक्षा व्यवस्था करो नहीं की बाईपास के बारे में तो हम लोग कितनी बार बोले थे दीवार खड़ी कर दो नहीं करते सर ये भी देखा कि एफआईआर तो दर्ज हो जाती है लेकिन उसके आगे जो सुनवाई होने की है वो सुनवाई नहीं होती इसके बारे में ऐसा है कि पुलिस ने जो कार्रवाई करनी चाहिए वो पुलिस करती है ऐसा नहीं कि पुलिस करती लेकिन बराबर जांच होनी चाहिए म्युनिसपाली की जिम्मेदारी अभी इस हाथ से है म्यूनसिपालिटी की जिम्मेदारी है इंक्वायरी करना इसने काम किया उसने कुछ सोचा समझा नहीं कि नहीं कैसा होना चाहिए सिर्फ किसी को खुश करने के लिए काम करते हो तो ऐसा हदसा में, में जहाँ पर फ्री प्लान बहुत सी चीजें ऐसा है की खास तो करके ऐसे व्यवस्था जो ऐसे जो ऐसे आते हैं उसके ऊपर बहुत बड़ी रिस्क होती है इसके ऊपर अभी उपाय एक ही है कि यहाँ से बड़ी गाड़ी नहीं छुपे होंगी आपको मालूम नहीं शायद को याद दिला देता है 2004 में हादसा हुआ था एक लड़की मेरे से इसी रस्ते टैंकर के नीचे आ गई थी तब मैं एम सी था तब मैं इधर आके ट्रैफिक को रुकवा करके हमने लिखित में लिया था कि आइंदा मुमरा से कोई भी बड़ी गाड़ी नहीं जाएगी सर मराठी बाइक एक छोटी झोपड़पट्टी है समूह बिल्डिंग है सगड़ा रहिवासी इथे राहतात सारखी वर्दळ लहान मुलांची मोठ्या लोकांची होत असते मोठ्या गाड्या आता था वर्णखाली यायला लागल्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टरने हे मागच्या पाच वर्षात आता का काम केलंय तो खासदार रिधी होता इथला जीवन म्हणून इथला कॉन्ट्रॅक्टर आहे त्याला वारंवार माझ्या इथे नगरसेविका आहे सुनीता सातपुते त्या वारंवार त्याला सांगत होत्या की हे जर तू रस्त्याचं काम करतोय तर ह्याला तुला स्पीड ब्रेकर द्यावा लागेल वर्ण डोंगराचं जे झऱ्याचं पाणी येतं त्यासाठी तुला मोऱ्या कराव्या लागतील आमची सोसायटी इथे जैन मंदिर त्या सोसायटीची जी संरक्षण भिंत होती त्याच्यावरती जो रस्ता झाला आहे तो तुला तर ह्याच्यावरती संरक्षण भिंत बांधावी लागेल वारंवार सांगून सुद्धा मुमरा प्रभाग समितीचे अधिकारी शेंडगे आणि या हा जो कॉन्ट्रॅक्टर आहे जीवन ह्याने याकडे जराही लक्ष दिलेलं नाहीये आम्ही पत्रव्यवहार केला आहे प्रत्येक वेळी यांनी वारंवार टाळाटाळ केली उडवाडवीची उत्तरं दिली आहेत दोन कोटीचा हा निधी होता आज त्या शेवटी तो जनतेचा पैसा पण तो जनतेच्याच घटना अशी घडली आहे की वरन आर ट्रक येत होता त्याला वरती वरच्या पट्ट्यातली जी लोक आहेत त्यांनी त्याला रोखलं होतं की इकडनं जाऊ नकोस खाली तो रस्ता तसा नाही की तो फोर व्हीलर खाली घेऊन जाशील एवढा मोठा ट्रक परंतु त्याने ऐकलं नाही दमनाटी करून लोकांना तो खाली आला आणि खाली आल्यावरती जेव्हा इथे एक टर्न आहे तो व्यवस्थित तो टर्न पण दिलेला नाहीये त्याला एक प्रॉपर स्लोप पाहिजे असतो एक अलाइनमेंट द्यायची असते ते काही या रस्त्यात आ, मी पल्लवी जगताप राष्ट्रवादी शरदचंद्र पवार पक्ष राष्ट्रवादी युवती काँग्रेस जी अध्यक्ष आहे मी ठाणे जिल्हा इथे मुंब्रामध्ये सम्राटनगरला गावदेवीपासून ते सम्राटनगर रोड असा बायपासला जोडून एक मध्ये आम्ही रस्ता झालेला आहे इथे पूर्वी ते पायवाट होती आवडसाहेब जेव्हा एम एल सी त्यांना मिळाली होती दोन हजार नऊच्या आधी तेव्हा इथे पायवाट होती तेव्हा त्यांनी मागणी केलेली की वरती जी वस्ती आहे तिकडच्या लोकांना येण्या जाण्यासाठी एक मधनं रस्ता होईल सुरक्षित त्यानंतर हळूहळू तर त्या बायवाट्याचा रस्ता झाला आणि आता मागच्या पाच वर्षात त्याची त्याचा मोठा रस्ता झाला हो। आहे की तिकडनं फोर व्हीलर्स वर्ण झालं यायला लागले त्याच्यामुळे काय झालंय हा पूर्ण वस्तीने भरलेला त्यामध्ये जखमी होऊन आता आम्हाला कळालंय की लहान मुलगा त्याच्यात दगावला आवडसाहेबांनी इथे स्थानिक आमदार आहेत त्यांनी ते व्हिजिट केली पेशंटनं त्यांनी आता ज्युपिटरला आणि काही पेशंट शिवाजीला आता आहेत ऍडमिट बऱ्याच पेशंट त्यांनी आता ज्युपिटरला हलवलेलं आहे आणि सगळ्या जखमी आहेत त्यांची पूर्ण जबाबदारी आवडसाहेबांनी घेतली परंतु माझी इथली स्थानिक रहिवासी म्हणून मागणी आहे की महापालिकेचे अधिकारी दिनेश शेंडगे ह्या माणसामुळे आज माझ्या इथे राहणारा किंवा माझ्या शहरातला एक मुलगा दगावलाय तर त्या अधिकाऱ्याला फासावर द्या त्याच्यावरती कारवाई झालीच पाहिजे